बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है स्नीजिंग और स्नीजिंग की काजेज़ इसमें हम इसमें पढ़ेंगे और इसका प्रोसेस क्या होता है, व्हाट इज़ द प्रोसेस ऑफ स्नीजिंग, इसको डिस्कस करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि इनसाइड और आउटसाइड पे कौन सी ऐसी इन्फ्लुएंसेस होते हैं जो कि स्नीजिंग की वजह बनते हैं। सबसे पहले हम इसकी देख लेते हैं कॉमन काजेज़। कॉमन काजेज़ में सबसे पहले इसका आता है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन अगर हो तो भी स्नीजिंग हो जाती है, फीवर और फ्लू में भी स्नीजिंग हो जाती है। और कॉमन कंडीशन में जब हम स्नीज करते हैं तो उसकी क्या वजह होती है। कुछ लोग केमिकल्स इरिटेंट जैसे कि परफ्यूम्स वगैरह इसको स्मेल करते हैं तो स्नीजिंग उन्हें होने लग जाती है। कुछ को डस्ट पार्टिकल्स से एलर्जी होती है और जो ह्यूमन बॉडी के लिए हार्मफुल हैं वायरसेस, डस्ट पार्टिकल्स और केमिकल्स जो कि जब नोज़ में एक्यूमुलेट हो जाती हैं तो वो स्नीजिंग की वजह बनती हैं। अब स्नीजिंग की वजह तो हमें पता चल जाएगी कि हमें स्नीजिंग होती क्यों है। केमिकल इरिटेंट्स इसकी रीज़न है और फिजिकल इरिटेंट्स। फिजिकल में डस्ट पार्टिकल, वायरसेस वगैरह जाते हैं, एयर में जितने भी हार्मफुल बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, और केमिकल में परफ्यूम्स वगैरह आ जाते हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि इसका प्रोसेस होता कैसे है। एयर हमारे पास जाती है नोज़ और माउथ के थ्रू। अब नोज़ के थ्रू जब एयर जाती है तो इसमें एयर इज़ नॉट अ क्लीन, इसे क्लीन करने की ज़रूरत होती है। इसे क्लीन करने के लिए हमारे पास क्लीनिंग ऑर्गन है नोज़। इसमें हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि एयर से ऑल डस्ट पार्टिकल्स, केमिकल्स और वायरसेस वगैरह रिमूव करके इसको बिल्कुल क्लीन करके बॉडी में भेज देते हैं। अब बॉडी में तो बेस्ट एयर क्लीन होके चली गई, लेकिन वो पार्टिकल्स, डस्ट पार्टिकल्स वो नोज़ में प्रेजेंट हैं। ठीक है, ये सारे डस्ट पार्टिकल्स ये एयर के थ्रू जा रहे हैं, आगे एयर क्लीन होकर चली गई है, लेकिन नोज़ में वो प्रेजेंट हैं जो कि जब ज़्यादा इकट्ठे हो जाएं तो वो बॉडी के लिए हार्मफुल साबित हो सकते हैं। ये तो जब ये ज़्यादा कलेक्शन हो जाती है इनकी, डस्ट पार्टिकल्स की, केमिकल्स की, हार्मफुल बैक्टीरिया की, पोलन्स की, वायरस की, तो क्या होता है कि हमारा नोज़ थोड़ा सा इरिटेशन सी फील करता है, उसमें टिकलिंग सी होने लग जाती है, थोड़ी सी नोज़ में टिकलिंग सी होने लग जाती है। जब टिकलिंग फील करते हैं तो क्या ये क्यों फील होती है? ये तब फील होती है कि जब डस्ट पार्टिकल्स, केमिकल्स वगैरह हमारे नोज़ में ज़्यादा कलेक्ट हो जाते हैं तो हमें उनको रिमूव करने की ज़रूरत होती है। तो नोज़ में इरिटेशन फील होती है, मैसेज जाता है हमारे ब्रेन तक, ब्रेन से फिर हम वो सिग्नल सेंड होते हैं कि इसको रिमूव कर दें वरना ये हार्मफुल होगा। फिर वही सेम मैसेज आता है हमारे लंग्स के लिए, तो हम उस मैसेज के थ्रू हम एक लॉन्ग ब्रीथ लेते हैं, लंबा सांस, गहरा सांस लेंगे और सांस को, एयर को जो हमने इनहेल किया है वो कुछ मोमेंट के लिए लंग्स में उनको होल्ड करेंगे। हम होल्ड उसको क्यों करेंगे कि क्योंकि हमने डस्ट पार्टिकल्स नोज से रिमूव करने हैं, तो उसके लिए चाहिए हमें हाई फोर्स। हम पहले इनहेल करेंगे, होल्ड करेंगे जब लंग्स में, तो उस दौरान चेस्ट के मसल्स में थोड़ी टाइटनेस आएगी जिससे प्रेशर एक्सर्ट होगा। जब चेस्ट के मसल थोड़े टाइट हो जाएंगे तो वो एयर जो है लंग्स में जब बाहर आनी है तो पूरी फोर्स, पूरे प्रेशर के साथ जब बाहर आएगी तो फास्ट एयर के तौर पे बाहर आएगी, तो सारे डस्ट पार्टिकल्स को रिमूव कर लेगी। एक स्नीजिंग की फॉर्म में एयर बाहर आएगी, तमाम डस्ट पार्टिकल्स को बहा के ले जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि कुछ लोग जो हैं वो होल्ड कर लेते हैं स्नीजिंग को, मतलब कि कुछ लोग नोज़ को क्लोज कर लेते हैं और माउथ से स्नीजिंग करते हैं, कुछ लोग माउथ और नोज़ दोनों को क्लोज कर लेते हैं। सो इट इज़ अ वेरी हार्मफुल फॉर यू। इससे ये होता है कि जब प्रेशर अंदर से इतना ज़्यादा हो रहा है, हमने गहरा सांस लिया है, उसको होल्ड किया है, तो वो प्रेशर इतना ज़्यादा हो गया है कि वो डस्ट पार्टिकल्स को बाहर ले जाएगा। तो जब आपने डस्ट पार्टिकल्स को ही कंट्रोल कर लेना है, वो बाहर ही नहीं जाएंगे, तो वो प्रेशर कहीं ना कहीं तो लगना ही है। तो इससे ये होता है कि वो प्रेशर डिवाइड हो जाता है, उससे नोज़, आइज़ और ईयर की जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें प्रेशर एक्सर्ट होता है, उनके ब्लड वेसल्स के डैमेज होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है, इसलिए इसको होल्ड नहीं करते हैं। और इसके अलावा एक बात और होती है कि कुछ लोगों को एक ही टाइम में 3 या 4 दफ़ा स्नीजिंग होती है, तो उसकी ये वजह होती है कि फर्स्ट स्नीजिंग में
जब पहली दफ़ा छींक आती है तो उसमें डस्ट पार्टिकल्स अच्छी तरह रिमूव नहीं हुए होते, तो फिर ब्रेन को मैसेज आता है, वो फिर दोबारा गहरा सांस लिया जाता है, उसको होल्ड किया जाता है, दोबारा डस्ट पार्टिकल्स रिमूव करने के लिए प्रेशर एक्सर्ट किया जाता है। ठीक है, जब दूसरी स्नीजिंग में नहीं हुए तो फिर उसको तीसरी स्नीजिंग का मैसेज ब्रेन से मिलता है। ये था सारा स्नीजिंग का प्रोसेस। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको इस तरह की कुछ और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।